नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके यूट्यूब चैनल एक ऑनलाइन पॉइंट में। आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि आपके बेगूसराय डिस्ट्रिक्ट में जो स्टूडियो स्टूडेंट का टाइपिंग टेस्ट का एग्जाम लिया गया था 28 जनवरी को, उसका रिजल्ट पब्लिश कर दिया गया। जी हाँ दोस्तों, चलिए हम आपको बताते हैं और रिजल्ट कहाँ पर आया है और कैसे चेक करना है। तो सबसे पहले करना क्या है, आपको बेगूसराय डिस्ट्रिक्ट की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाना है, बेगूसराय.nic.in टाइप करके। जब वेबसाइट आप ओपन करेंगे कुछ इस तरह का फेस दिखेगा। उसके बाद आपको नीचे आ जाना है, जहाँ पर नोटिफिकेशन का आपको ऑप्शन मिलता है। जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं, हम नोटिफिकेशन के ऑप्शन पे आ गए हैं और यहाँ पर दिया गया है स्टूडियो स्टूडेंट 2018। आपको यहीं पर क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे फिर से एक नया पेज ओपन हो जाएगा कुछ इस तरह का, जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं। और यहाँ पर आप लोग डिस्क्रिप्शन में ध्यान दीजिएगा, दिया गया है कि मार्कशीट ऑफ स्टूडियो स्टूडेंट्स कंप्यूटर टाइपिंग टेस्ट 2018 ऑफ डेटेड 28/01/2019, यानी 28 जनवरी को जो टाइपिंग टेस्ट का एग्जाम लिया गया था उसका रिजल्ट पब्लिश कर दिया गया है। और इस नोटिस को आपको डाउनलोड कर लेना। चलिए हम नोटिस को डाउनलोड कर लेते हैं। चलिए डाउनलोड हो गई है, हमने पहले से डाउनलोड कर रखा था। डायरेक्ट इसको ओपन कर लेंगे, कुछ इस तरह की आपकी नोटिस ओपन होकर आ जाएगी। आप लोग देख पा रहे हैं दिया गया है स्टूडियो स्टेट 2019 टाइपिंग टेस्ट मार्कशीट। उसके बाद आप लोग देख पा रहे हैं यहाँ पर स्टार नंबर दिया है, उसके बाद एप्लीकेशन आईडी नंबर दी गई है, तो आप लोग अपनी आईडी नंबर मिला लीजिएगा। उसके बाद आपका नाम बताया गया है, फिर यहाँ पर आपके फादर का नाम है, उसके बाद यहाँ पर जेंडर है, कैटेगरी है, उसके बाद मैट्रिक के परसेंटेज यहाँ पर दिए गए हैं। और आप लोग देख पा रहे हैं डेट ऑफ एग्जामिनेशन, जो एग्जामिनेशन की डेट थी वो दी गई है यहाँ पर। उसके बाद रिपोर्टिंग टाइम दिया गया है। फिर आप लोग देख पा रहे हैं अटेंडेंस दी गई है, यानी कि प्रेजेंट और एब्सेंट के बारे में बताया गया है। और जो भी यहाँ पर आपके हिंदी टाइपिंग टेस्ट के मार्क्स मिले हैं उसके बारे में बताया गया। फिर यहाँ पर जो इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट के मार्क मिले हैं उसके बारे में बताया गया। उसके बाद यहाँ पर लास्ट में टोटल करके बताया गया है। हम आपको बता दें गाइस, ये 28/1/2019 का टाइपिंग मार्कशीट है। आप लोग देख पा रहे हैं, यहाँ पर देख पा रहे हैं, यहाँ पर साफ साफ दिया गया 28/1/2019। तो चलिए हम आपको बताते हैं सच बार यहाँ पर काम कर रहा है कि नहीं। तो पहला नाम है यहाँ पर दीपक कुमार। चलिए इन्हीं का चेक कर लेते हैं काम कर रहा है कि नहीं। तो यहाँ पर आप लोग टाइप कीजिए दीपक कुमार, देखते हैं पूरा नाम टाइप करना है आपको। उसके बाद सर्च कर लेते हैं। तो यहाँ पर सर्च बार आपका काम कर रहा है, तो आप लोग इस तरह से सर्च करके अपना अपना नाम चेक कर सकते हैं दोस्तों। और पूरा नाम टाइप करना है, इस तरह से आपको आसानी से अपना नाम चेक कर लेंगे। तो चलिए अब हम आपको बताते हैं दोस्तों कुछ यहाँ पर इंपॉर्टेंट बातें। जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं, अगर आप लोग ध्यान दीजिएगा अटेंडेंस में, तो आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं प्रेजेंट और एब्सेंट दिखाया गया है कॉलम नंबर 10 में। और यहाँ पर ज़्यादातर एब्सेंट लोग हैं, आप लोग देख पा रहे हैं बहुत ज़्यादा कैंडिडेट यहाँ पर एब्सेंट हुए हैं। और उन सभी के आगे जो मार्क्स दिए गए हैं 0 0 करके दिए गए हैं। आप लोग देख पा रहे हैं, जब प्रेजेंट ही नहीं हुए हैं तो मार्क्स कहाँ पर मिलेगा। तो बहुत लोग यहाँ पर एब्सेंट हुए हैं, अब किस रीजन से हुए हैं कुछ भी नहीं पता, लेकिन यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं ज़्यादातर अब बच्चे एब्सेंट हुए हैं। तो देखते हैं इसमें तो जो मेरिट लिस्ट तैयार की जाएगी वहाँ पर तो आसानी ज़रूर होगी। आप लोग देख पा रहे हैं पूरा 0 0 दिखाई दिया जा रहा है, यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा कैंडिडेट एब्सेंट दिखाई दे रहे हैं। तो आई होप दोस्तों आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।